चाहते हैं कि किसी कौम को तरक्की की राह पर गामज़न देखना हो तो उसकी यूथ को एम्पावर करें। अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी यूथ भी बाकी दुनिया की यूथ के साथ कदम से कदम मिलाकर चले तो इस एज ऑफ इंफॉर्मेशन में हमें इस एज के टूल से उन्हें मुतारिफ करवाना होगा ताकि वो जदीद टेक्नोलॉजी का फायदा उठा सकें। मैडम आपकी आवाज इसे मिलाकर तकरीबन आप 8 और फिर 1 को सपोर्ट कर रही हैं। क्या आप बताना पसंद करेंगी कि ये फंड कहां से आ रहा है? 60% फंड्स जो है हमारे वो तो अली नवाज ग्रुप ऑफ कंपनीज की तरफ से आते हैं। बाकी 40% हमारे कुछ फॉरेन फ्रेंड्स हैं जो हमारी तरह ही पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामज़न देखना चाहते हैं।